हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप कर रहे होंगे मेरा इंतज़ार, मैं आ गया। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को लटजीरा, चिचिरा, अपामार्ग, इसके कई नाम हैं। तो लटजीरा के विषय में कुछ जानकारी आप लोगों को देना चाहता हूँ। ये बहुत क्या, इसको महा औषध के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस औषधि को हम क्या नाम दें। ये नाना प्रकार की बीमारियों में काम में आती है। हमारी समझ में ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसमें इसका उपयोग ना होता हो। दोस्तों, पहली बात तो ये सूजन विरोधी है। लटजीरा को अगर हम कहीं भी सूजन आ जाए, उसमें हम प्रयोग करते हैं, बहुत ही कमाल का फायदा मिलता है। दोस्तों, ये बवासीर, अपच, खांसी, अस्थमा, पीलिया आदि कई बीमारियों में इसका प्रयोग होता है। दोस्तों, किन किन रोगों के बारे में मैं बताऊं। ये स्कर्वी रोग को भी भगाने में बहुत मददगार है। अगर इसकी जड़ का प्रयोग 40 दिन लगातार किया जाए, यानी कि दातून की जाए, तो दोस्तों ज़्यादा तो बड़ी बात नहीं है, आपके घर से दरिद्रता भाग जाती है और लक्ष्मी का वास हो जाता है। दोस्तों, इसके बीजों को कुछ मात्रा में इकट्ठा कर लें और उनको पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। काढ़ा मतलब आधा पानी शेष रह जाए, यानी कि अगर आप 1 गिलास पानी रखते हैं तो आधा गिलास पानी रह जाए। कुछ मात्रा में 1 गिलास में लमसम जो है आप 10 ग्राम बीज डालेंगे इसके। दोस्तों, लीवर में इतना अच्छा वर्क है कि क्या कहना। दोस्तों, उस काढ़े को भोजन के कम से कम 3 घंटे बाद ही प्रयोग करें। जो बीजों का काढ़ा आप बनाएंगे उसको कम से कम 3 घंटे बाद, भोजन के 3 घंटे बाद प्रयोग करें। दोस्तों, बहुत अच्छा कार्य करता है। पाचन शक्ति में भी इसका बहुत बड़ा योगदान है। लीवर किसी भी प्रकार का बढ़ा हुआ है तो उसमें जो मैंने बताया है उसी हिसाब से अगर लें, बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, और कम से कम उसको 3 बार लेना चाहिए। दिन में 3 बार लें इसको। 3 बार के लेने में क्या बताएं आपको। दोस्तों, लीवर की सारी बीमारी, सारी गंदगी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, अब मैं ये चाहूँगा कि हमारा चैनल डॉक्टर के आयुर्वेदा को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तुरंत जस्ट अभी सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें। जितने भी वीडियो देखें, पूरे वीडियो देखें, तभी आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, तो ये था लटजीरा के बारे में जानकारी। अगले एपिसोड में हम किसी पेड़ को, किसी पौधे को लेकर के फिर आपको जानकारी देंगे। तब तक के लिए डॉक्टर के वर्मा का प्यार भरा नमस्कार। अगले एपिसोड में फिर मिलते हैं। ओके।